क्या आप जानते हैं जब बवंडर आता है तो घरों की छत भी पत्ते की तरह उखड़कर हवा में उड़ जाती है। ये इतना ताकतवर होता है कि इसकी चपेट में कोई कार भी आ जाए तो इसको भी हवा में उड़ा ले जाता है। तो आखिर इतने शक्तिशाली बवंडर कहाँ से आते हैं और ये बनते कैसे हैं, चलिए जानते हैं। दोस्तों, इस तरह के बवंडर सबसे ज्यादा अमेरिका और कनाडा जैसे देशों में आते हैं, जो ज्यादातर बड़े बड़े समुद्र में ही बनते हैं। और जब तक ये पानी के ऊपर होते हैं तब तक बहुत ही कम नजर आते हैं, लेकिन जब ये पानी से जमीन की तरफ आते हैं तो हवा में धूल मिट्टी और कचरा मिलने लगता है, जिससे इनको देख पाना बहुत ही आसान हो जाता है। लेकिन जमीन पर आते ही धीरे धीरे इनकी शक्ति कमजोर हो जाती है और ये खत्म होते जाते हैं, क्योंकि गर्मियों के दिनों में जब पानी की सतह गर्म होती है तो उसके साथ हवा भी गर्म होकर ऊपर उठती है। ये सर्कल बार बार चलने की वजह से हवा एक जगह गोल गोल घूमते हुए टोर्नेडो का विशाल रूप ले लेती है।